परभणी शहरातील साकला प्लॉट भागात चालणाऱ्या अवैध सिंधी आणि ताडी विक्री केंद्रावर कारवाई करण्याची मागणी करण्यात आली असून नगरसेवक फारुख बाबा यांच्या नेतृत्वाखाली जिल्हाधिकारी आणि पोलीस प्रशासनाला शिष्टमंडळाने हे निवेदन दिलं आहे साकला प्लॉट भागामध्ये चोवीस तास बेकायदेशीर सिंधी आणि ताडी विक्री होत असून ही मानवी शरीरास योग्य नसल्याचे समोर आलं आहे त्यामुळे लोकांना आजार जडू शकतो या प्रकरणी प्रशासनाने लक्ष देऊन योग्य ती कारवाई करावी अशी मागणी माजी नगरसेवक बाबा रवी चौधरी निराश शर्मा आशा गिड़गिरे सैयद अमीन पवन काले परिसर नागरिकांति स्वाक्षर किया के बीच में और वहाँ पे जो है तो पहले वेशा व्यवसाय का धंधा था उसको बंद करते करते हमारे पूरे लोग बुढ़े हो गए बंद पंद्रह साल से ये लोगों ने लड़ के पूरे वहाँ के पूरा धंधा बंद कर दिया था आज और वहाँ पे वही धंधे चालू हो रहे तो उसके लिए आज हमने यहाँ निवेदन दिए सात दिन के अंदर हमारे को ये बंद नहीं हुई तो हम रोड पे उतर जाएंगे उसकी तोड़फोड़ करेंगे और इसका प्रशासन परश, पूरा ज़िम्मेदार रहेगा स्थानीय पुलिस स्टेशन में आपके तकरा करेगा करे स्थानीय पुलिस स्टेशन में करे उन्होंने बोले कि जो ये तो दारोबंदी के हाथ में ये हमारे हाथ में नहीं है तो आज हमने एस साहब को भी दिए कलेक्टर साहब को भी दिए दारूबंदी को भी दिए निवेदन और सात दिन का इंटीमेशन दिया हमने सात दिन में अगर से नहीं हुआ तो पूरा सागला फलाट लेडीज़ बच्चे आदमी सब रोड पर उतर के पूरा परवनी बंद का आह्वान करेंगे में रहते हैं वहाँ पर मस्जिद है और मंदिर भी है और वहाँ से बहुत सारी लड़कियाँ स्कूल छोटे छोटे बच्चे स्कूल भी जाते हैं और जो देसी दारू खुली है वो ताधी खुली है वो तात्काल में बंद होना चाहिए क्योंकि वहाँ से बच्चों को त्रास होता दो है दोनों बाजू में पटरी हैं और मस्जिद के बाजू में आके पी के गिर हैं वहाँ पर और आपने अभी आश्वासन क्या दिया तपासनी करके बोलेंगे हम आपसे विनती है कि हम आए वाले। में अगर बंद हो जाए तो अच्छी बात है होत अच्छा प्रतिनिधि रियाज कुरेशी अबोली जोशी डी एल पी न्यूज परभणी